ये देखिए ये है मौसम्बी का छिलका। आज हम मौसम्बी के छिलके का ऑर्गेनिक खाद बना कर रखेंगे। इससे पौधे पर छिड़काव करने पे कोई भी कीड़ा नहीं लगता, ना फंगस लगता है। बहुत अच्छा होता है ये छिड़काव के लिए। आज मैं इसको पानी में भिगा के रखूँगी और थोड़ा सा मैं इसको मिक्सी में पीस कर उसका रस छान के भी रखूँगी। और बाकी जो है जब पानी में निचुड़ जाएगा इसका सारा रक्त, फिर उसको निकाल के मैं उसको किचन वेस्ट में डाल दूँगी, खाद बन जाएगी वो भी।